Good morning, students. So today we have come almost to the end of the chapter, and I think we'll be able to finish it today. So let us proceed with the further chapter. Please turn to page number 19. Alright, the text is also on the screen. And we, in the last lecture, what did we study? That author Anees Jung was taunting or was being sarcastic to that elderly man, to that man who was the husband of that old woman who was sitting beside Savita, and he was boasting about, वो इस बात पे गर्व कर रहा था कि हम एक छत बना दिए हैं रहने के लिए जिसके नीचे लोग रहते हैं, लेकिन एक वक्त का खाना वो लोग ठीक से नहीं खाता है. So we understood that for Mukesh's family and other family, families like him, which were bangle makers, which belonged to the bangle making tribe, for them food was not more important. For them, identity was more important than food for survival. On the other hand, in Sahib's story, we understood that for them food was more important than identity for survival. Okay, so let us proceed with the following paragraph. So pay attention. The cry of not having money to do anything except carry on the business of making bangles, not even enough to eat, rings in every home. The young men echo the lament of their elders. Little has moved with time, it seems, in Firozabad. Years of mind-numbing toil have killed all initiative and ability to dream. So what is the author saying here? Just let us underline sentence by sentence. The cry of not having to do anything except to carry on business of making bangles. The fact, yahan par kya likha? The cry of not having money. Jo wo rona tha ki paisa nahi hai, not having money. Aur kuch bhi karne ke liye, yahan par kya likha? The cry of not having money to do anything. कुछ और करने के लिए था ही नहीं, एक्सेप्ट फॉर वॉट, कैरी ऑन द बिजनेस ऑफ मेकिंग बैंगल्स. सो एज आई टोल्ड यू ऑल, दैट एंटायर फैमिली जो इन मुकेश के फैमिली की तरह थे, उन लोग के पास इसी बात का रोना था कि और कुछ करने को था ही नहीं. दे ओनली हैड टू मेक बैंगल्स. नॉट इवन इनफ टू ईट, रिंग्स इन एवरी होम. मतलब ये जो पूरा बात है, ये जो पूरा सिचुएशन है, दैट पीपल आर सो सैड, पीपल आर सो हेल्पलेस, दैट they don't do not have anything else to do except of making bangles, and they don't even have enough to eat. ये बात rings in every home. Rings in every home means हर घर में ये बात kind of बजता है. बजता है यहाँ पर क्या बोलोगी, कि हर घर में ये बात का ढिंडोरा सुनाई देता है. As in, for example, अगर phone बजता है, what happens if that ring goes, you that echoes in the entire house, वो पूरे घर में सुनाई देता है वो ring. Similarly, यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि ये जो बात है, that bangle making जो bangle making issue है, और जितने भी bangle makers हैं जो tribe को belong करते हैं, उन लोग के पास कोई और काम भी नहीं है, घर में enough खाना भी नहीं है, और ये बात हर घर का मुद्दा है, हर घर में इसी बात को लेके रोना होता है. The young men echo the lament of their elders. Please underline this line. It's a very important line. The young men yahan kisko bola ja raha hai? Mukesh and Savita ya other youngsters jo wahan par hai. They echo the lament of their elders. Echo. Okay, just understand first. Tod tod ke samjha rahe, then I'll explain it as a whole. Echo ka matlab gunjna. Okay. A sound which is repeated again and again. Which is heard again and again. Lament मतलब helplessness. Lament का मतलब हो सकता है कि अफसोस जताना. तो यहां पर क्या लिखा, young men echo the lament of their elders. जो अफसोस, जो helplessness, ये सारा elders लोग का हुआ करता था, जो elders लोग face किए अपने life में, जो eyesight खो दिए adulthood में जाने से पहले, घर में खाना नहीं, ये सारा चीज अब कौन एको कर रहा है, यंगस्टर्स लोग, अब कौन एको कर रहा है, यही मुकेश और सविता टाइप के लोग अपने बड़ों का किया हुआ चीज को फिर से रिपीट कर रहे हैं. एज इन जो वो लोग भुगते थे, वो सेम चीज अब सविता और मुकेश टाइप के जो यंगस्टर्स हैं, उन लोग में भी दिखाई दे रहा है, सुनाई दे रहा है. ऑलराइट, बिकॉज वो लोग के पास और कोई ऑप्शन नहीं है, दे हैव टू गेट इन्वॉल्व इन दिस बैंगल मेकिंग बिजनेस. ऑलराइट, so
क्या लिखा है आगे, लिटिल हैज मूव्ड विद टाइम इट सीम्स इन फिरोजाबाद. सो ऑथर इज सेइंग कि लिटिल हैज मूव्ड, ऐसा लग रहा है कि बहुत कम, चींटी के बराबर कुछ बदला है फिरोजाबाद में इतने सारे साल में भी. अभी तक ऐसा लगता है कि बहुत कम बदला है, अभी भी वही सेम सिचुएशन है. Years of mind-numbing toil have killed all initiative and the ability to dream. Years of mind-numbing, numb करना मतलब सुन पड़ जाना, ठीक है. numb होना मतलब senseless हो जाना, as in एक ऐसा situation में होना जहां तुम कुछ feel नहीं कर पा रहे हो. For example, जब तुमको बहुत जोर से चोट लगता है या तुम्हारा हाथ कोई दरवाजे के बीच में आ जाता है, what happens? You for a second, you just go blank. तुमको कुछ समझ में नहीं आता है, सुन सब कुछ पड़ जाता है एंड यू आर अनेबल टू फील एनीथिंग. वो होता है काइंड ऑफ एक स्टेट ऑफ फील हैविंग नो फीलिंग व्हाटसोएवर, वो हुआ नंब हो जाना. तो यहाँ पे लिखा है माइंड नंबिंग, जो माइंड को सुन कर देने वाला, जो हम लोग के जहन को जो सुनते हैं तो हम लोग को एक झटका लग जाता है कि इतना खराब कुछ हो सकता है. ऐसा टॉयल, टॉयल मीन्स सफरिंग, हार्डशिप्स, डिफिकल्टीज, मेहनत, TOIL का मतलब होता है. तो ऐसा माइंड को सून कर देने वाला, माइंड को बिल्कुल एकदम सेंसलेस कर देने वाला, ऐसा मुश्किल हैव, ऐसा जितना भी मुश्किल हुए जा रहा है, हैव किल्ड ऑल इनिशिएटिव एंड द एबिलिटी टू ड्रीम. तो जब कोई इंसान इस कदर का तकलीफ से गुजरता है कि वो सुनने वालों को बिल्कुल सून कर दे रहा है, बिल्कुल ब्लैंक कर दे रहा है, तो ये सारा जो तकलीफ है, सारा जो डिफिकल्टीज है, सारा जो हार्डशिप्स है, ये सब क्या कर रहा है, इट हैज किल्ड ऑल इनिशिएटिव. इनिशिएटिव एज इन कुछ शुरुआत जो करता है इंसान, उस चीज को, एज वेल एज एबिलिटी टू ड्रीम. तो सपना देखने का क्षमता, जो सपना देखने का एबिलिटी होता है, जो ताकत होता है उसको, एज वेल एज कुछ नया शुरू करने का चाहत को, ये दोनों चीज को, ये सारा हार्डशिप्स, ये सारा प्रॉब्लम्स, डिफिकल्टीज बिल्कुल मार चुका है. ओके, सो अंडरस्टैंड वंस अगेन, यहां पर ऑथर बोलना चाह रही कि ये जितना भी कुछ हो रहा है कि एक बच्चों को वैसा फैक्ट्रीज में काम करना पड़ रहा है जहां रोशनी नहीं है, जहां एयर पैसेज नहीं है, आंख का रोशनी चल जा रहा है, ये जो पूरा डिफिकल्टीज है, ये आखिरकार क्या कर रहा है, सारा इनिशिएटिव को, सारा जो कुछ भी शुरुआत होता है कोई अच्छी चीज का, या फिर एक ड्रीम करने का ताकत को उन सारे बच्चों से, उन सारे यंगस्टर्स से बिल्कुल छीन ले रहा है, उन सारे यंगस्टर्स के अंदर से इस चीज को खत्म कर दे रहा है. ऑलराइट, तो आखिरकार सब मजबूर होके मैंगल मेकिंग इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, जस्ट लाइक मुकेश. ओके, अंडरस्टूड टिल हियर? ऑलराइट, सो ओके, व्हाई नॉट ऑर्गेनाइज योरसेल्फ्स इनटू अ कोऑपरेटिव. I ask a group of young men who have fallen into the vicious circle of middlemen who trap their fathers and forefathers. Even if we get organized, we are the beaten, we are the ones who will be hauled up by the police, beaten and dragged to jail for doing something illegal, they say. All right. So let us understand what author is trying to say here. ऑथर यहाँ पर क्वेश्चन कर रही है उन सारे लोग से. ओके, सो बैंगल मेकर्स जो है उन लोग से क्वेश्चन कर रही है. And she's asking them, why don't you organize yourselves into a cooperative? Cooperative means cooperate karna. First, just break the word and understand. Co, ko alag rakh lo. Operate. Operate karna as in kaam karna. Operate. Operation hota hai. Operation kya hota hai? Process of operating. Operate karna kaat chhaat nahi hota hai. Operate karna matlab kaam karna. Koi cheez ko shuru karke tum kaam kar rahe ho. Operate karna. For example, तुम मशीन को खोल के उसको ऑपरेट कर रहे हो, देख रहे हो कैसे काम करता है, क्या करता है, उसका मैकेनिज्म समझ रहे हो, तो ऑपरेट. कोऑपरेट, दो जन मिलके या तीन जन मिलके, को तब लगता है जब दो जन या दो से ज्यादा लोग का इन्वॉल्वमेंट होता है, जैसे को एजुकेशन होता है जिसमें गर्ल्स बॉयज दोनों पढ़ते हैं. कोऑपरेट होता है, कोऑर्डिनेट होता है. कोऑर्डिनेशन सुने हो ना, कोऑपरेशन सुने हो, जस्ट लाइक दैट. तो यहां पर अनीस जंग इज सेइंग कि व्हाई डोंट यू ऑर्गेनाइज योरसेल्फ्स इनटू अ कोऑपरेटिव. तुम लोग सब मिलजुल कर क्यों नहीं काम करते हो. आई आस्क अ ग्रुप ऑफ यंग मैन हु हैव फॉलन इनटू द विशियस सर्कल ऑफ मिडिल मैन हु ट्रैप देयर फादर्स एंड फोर फादर्स. यहां पर क्या लिखा है कि अनीस जंग बोल रही है, आई आस्क अ ग्रुप ऑफ यंग मैन, हम पूछते हैं यंग मैन लोग को, जो यंगस्टर्स थे वहां पर, जो
वो लोग कौन लोग हैं? हु हैव फॉलन इन टू द विशियस सर्कल, विशियस पॉइजनस, प्लीज अंडरलाइन एंड राइट, विशियस सर्कल, पॉइजनस सर्कल ऑफ मिडिल मैन हु ट्रैप देयर फादर्स एंड फोर फादर्स. तो ये लोग इस पॉइजनस सर्कल में घुस चुके हैं जहां उन लोग के दादा से लेके पापा से लेके वो लोग तक आज इस ट्रैप में फंसे हुए हैं, जहां वो लोग भी वही बैंगल मेकिंग को कंटिन्यूअस रखे हुए हैं, वो प्रोसेस को, और वो चले आ रहा है और चले आ रहा है बहुत जमाने से. नाउ वन ऑफ देम आंसर्स, इवन इफ वी गेट ऑर्गेनाइज्ड, वी आर द वंस हु विल बी हाउल्ड अप बाय द पुलिस, बीटन एंड ड्रैग्ड टू जेल फॉर डूइंग समथिंग इलीगल. तो यहां ये बोल रहा है एक उसमें से यंग आदमी बोल रहा है कि अगर हम लोग बन भी जाते हैं कोऑपरेटिव, एक साथ मिलके या कुछ काम भी करते हैं, अगर हम लोग ऑर्गेनाइज हो भी जाएंगे कि हम लोग चलो एक बिजनेस टाइप का शुरू करते हैं, एक साथ मिलके करते हैं, क्या होगा? पुलिस आएगी, हम लोग उठाएगी, हम ही लोग होंगे जो घसीटे जाएंगे, विल बी ड्रैग टू द जेल, विल बी बीटन अप, और हम ही लोगों पकड़ के डाल दिया जाएगा जेल में, ये बोल के कि तुम लोग कुछ इलीगल कर रहे थे. सो वी कैन फाइंड दिस वेरी कॉमन इन आर कंट्री व्हेन वी सी दैट द रोड साइड वेंडर्स, वेंडर्स एज इन शॉपकीपर्स, जो कोई ठेला लगाते हैं, कोई फूड स्टॉल होता है, कोई कपड़े का स्टॉल होता है, एंड पुलिस सम डे कम्स एंड देन जस्ट रिमूव्स ऑल दोज पीपल, क्योंकि वो लोग ऑब्वियसली वहां इलीगली जमीन तो खरीदे नहीं है, तो इलीगली खड़े होकर काम करते हैं, उन लोग सबको मार के भगा देते हैं, ठेला तोड़ देते हैं, एवरीथिंग दे डू. सो हु आर द वंस हु आर सफरिंग? द पुअर पीपल. टुडे सिचुएशन ऑल्सो अमिडस्ट दिस कोविड-19 डिजीज, वॉट इज हैपनिंग? वी मिडिल क्लास पीपल, और इफ इट कम्स टू रिच पीपल, दे आर सेफ एट देयर होम्स. What is happening? To the poor people? They are the ones who are facing all the difficulties. खाने में दिक्कत, रहने में दिक्कत, jobs में दिक्कत, पैसे में दिक्कत, and everything. They are the ones who are facing. Similarly, यहाँ पर मुकेश जैसा जो young people है, they are also saying the same thing कि हम लोग अगर मिलजुल कर भी काम करें, we are the ones who will be dragged by the police, we will be beaten by the police, और हम लोग को ही जेल के अंदर डाल दिया जाएगा. All right. There is no, so then again the author is saying here, there is no leader among them, no one who could help them see things differently. Their fathers are as tired as they are. They talk endlessly in a spiral that moves from poverty to apathy to greed and to injustice. Now this is very important and very interesting also, all right? So please understand, just keep, when I'll just explain, keep here, just look on the screen as well, so that you will be able to understand what I'm trying to say. यहाँ पर author बोल रही है कि यहाँ पर कोई भी leader नहीं उन लोगों के बीच में. अगर एक भेड़ का group है, sheep का group है, जो जिसमें से सब बोल रहे हैं हम बर्बाद हो गए, दूसरा बोलता हम भी बर्बाद हो गए, तीसरा बोलता हम भी बर्बाद हो गए, and they are all going towards an edge of a cliff, एक खाई के एरिया में जा रहा हूँ, बोल रहे हम सब कूदेंगे, तो एक कूदेगा, दूसरा बोलता हम भी कूदेंगे, तीसरा बोलता हम भी कूदेंगे, एंड करते करते वो मास इफेक्ट होता है, मास एज इन लार्ज नंबर ऑफ पीपल एक साथ इफेक्ट होते हैं. यहां पर अनीस जंग बोल रही है कि कोई एक लीडर तक नहीं उन लोग के ग्रुप में, अगर कोई लीडर होता तो उन लोग को हेल्प करता कि वो लोग डिफरेंटली देख सकते चीजों को. ये नहीं है कि वो लोग अब भी वहां से निकल नहीं सकते हैं. वो पॉइजनस सर्कल जरूर है कि वो फादर से लेके फिर बच्चा बैंगल मेकिंग इंडस्ट्री में है, बट ऐसा नहीं कि वो लोग छुटकारा नहीं पा सकते. बट देन बिकॉज कोई लीडर नहीं है, कोई भी वहां डिफरेंटली नहीं देख पा रहा है. ऑलराइट, देयर फादर्स आर एज टायर्ड एज दे आर, उन लोग के पापा ऑलरेडी इतने थक चुके हैं, इतने साल से काम कर रहे हैं. दे टॉक एंडलेसली इन अ स्पाइरल, तो यहाँ जितने भी लोग हैं ये लोग एंडलेसली जिसका कोई सीमा नहीं है, जिसका कोई लिमिट नहीं है, जिसका कोई एंड नहीं है, तो वो लोग बिना कोई एंड के स्पाइरल, एज इन स्पाइरल मीन्स दिस इज स्पाइरल, अ सर्कल काइंड ऑफ. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल तुम बैंगल्स देखे हो स्पाइरली, ये स्प्रिंग देखे हो वो स्पाइरल शेप का होता है, इट गोज ऑन एंड ऑन एंड ऑन, एंड देयर इज नो नथिंग, देयर इज नो नॉट इवन अ वन प्लेस टू स्टॉप, क्योंकि एक स्प्रिंग होता है उसका एंडिंग पॉइंट से लेके बिगिनिंग पॉइंट वो ऐसा मिक्स रहता है कि देयर इज नो एंडिंग पॉइंट, सो जस्ट गो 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 गो, ओके, एंड यू आर मूविंग इन अ सर्कल. यहां पर वही बोल रही है अनीस जंग कि ये लोग स्पाइरल में बात करते हैं, बिना रुके उसी चीज में बात करते हैं, और वो स्पाइरल क्या चीज का होता है, कहां से शुरू होता है, कहां खत्म होता है, फिर कहां शुरू हो जाता है, ये देखो, अंडरलाइन दोज लाइन्स, फ्रॉम पॉवर्टी टू अपैथी टू ग्रीड टू इनजस्टिस. समझो इसका मतलब,
पॉवर्टी यू ऑल नो, पहले तोड़ तोड़ के मतलब समझो, पॉवर्टी यू ऑल नो गरीबी, स्टेट ऑफ बीइंग पुअर. अपैथी कंप्लीट इनडिफरेंस, एज इन कंप्लीट हैविंग नो फीलिंग व्हाटसोएवर. ठीक है, अपैथी देखो, अंडरस्टैंड नाउ, देयर आर थ्री वर्ड्स, यू कैन जस्ट सी ऑन द स्क्रीन एज वेल, एम्पथी सिंपथी एम्पथी अपैथी. सिंपथी होता है दूसरों के लिए सद्भावना रखना, तुमको बुरा लगा, दया आया कि अच्छा वो गिर गया, तुमको पिटी फील हो रहा है, रोड में एक्सीडेंट देखे तुमको सिंपथी हुआ, कोई गिर जाता है तुमको सिंपथी हुआ. एम्पथी व्हेन यू फील द एग्जैक्ट सेम इमोशन दैट द अदर पर्सन इन फ्रंट ऑफ यू इज फीलिंग. फॉर एग्जाम्पल, तुम्हारी मम्मी को चोट लगता है, या तुम्हारे पापा का तबीयत खराब होता है, या तुम्हारे भाई या बहन को कुछ होता है, यू फील द सेम थिंग, एग्जैक्टली सेम थिंग इन योर हार्ट, एंड तुम कनेक्ट कर पाते हो. यू आर एम्पथाइजिंग, तुम एम्पथाइज कर रहे हो, मतलब जो सामने वाला फील कर रहा है एग्जैक्ट सेम थिंग फील कर रहे हो. ये तुम्हारा एक स्ट्रेंजर को देखे जनरली नहीं आएगा, वो सिंपथी होता है. थर्ड कम्स अपैथी. नाउ अपैथी इज वॉट, अपैथी मीन्स हैविंग नो फीलिंग व्हाट्सोएवर. कोई मर रहा है, जी रहा है, उठ रहा है, दौड़ रहा है, तुमको कोई मतलब नहीं है. स्टोन हार्टेड हो जाना, मतलब एकदम न्यूट्रल हो जाना, कोई मतलब नहीं है, वो होता है अपैथी. ये नहीं कि नफरत रख रहे, कुछ भी नहीं रख रहे, नथिंग एट ऑल, वो हुआ अपैथी. तो यहां पर ऑथर बोल रही है कि पॉवर्टी से अपैथी की तरफ गया ये लोग, मतलब पहले तो गरीब था, उसके बाद एक ऐसा स्टेट में चला गया जहां इन लोग किसी से मतलब ही नहीं रहा. अच्छा मेरा आकर रोशनी जा रहा है, जाने दो. अच्छा खाना नहीं मिल रहा है, नहीं मिलने दो. अच्छा ऐसा हो रहा है, होने दो. दे एंटर दैट स्टेट ऑफ फीलिंग नथिंग, अपैथी. देन दे गो टू ग्रीड. ओके, नाउ अंडरस्टैंड व्हाट इज हैपनिंग हियर. जो गरीब लोग होते हैं जनरली, उन लोग को देख के लोग के मन में क्या आता है, बहुत बार लोग को सिंपथी भी लगता है कि अरे चलो गरीब है, कुछ दे दिया जाए. बहुत लोग को लगता है अरे छोड़ो ना, इतना बार तो मांग रहा है, ठीक है क्या फर्क पड़ जाएगा, दे देंगे एक या थोड़ा सा, इन लोगों का काम है मांगने का. तो कहीं ना कहीं वी बिकम इनसेंसिटिव टुवर्ड्स द पुअर पीपल. तो गरीबी है, फिर हम लोग को देख के वो अपैथी वाला फीलिंग आता है, देन उसके बाद लालच. लालच कहां से आता है? ऑब्वियसली व्हेन वी डोंट शो सिंपथी टू अ पर्टिकुलर पर्सन, और हम लोग कुछ नहीं दिखाते हैं, तो जब हम लोग को पैसा मिलता है तो हम लोग अपने लिए और अपने लिए और अपने लिए कमा के रखते हैं. बहुत कम लोग होते हैं जो गरीब का मदद करते हैं, तो वो ग्रीड हम लोग के अंदर रहता है, एंड देन वो ग्रीड के वजह से इनजस्टिस होता है. वो इनजस्टिस क्या है? द रिच बिकम रिचर, द पुअर बिकम्स पुअरर. हम लोग पुअर को उसी के हालत में छोड़ देते हैं और अपने रिच बनते जाते हैं और बनते जाते हैं और बनते जाते हैं. तो पहले पॉवर्टी हुआ, तो यहां पर क्या बोल रही है ऑथर? दे टॉक एंडलेसली इन अ स्पाइरल ऑफ स्पाइरल विच मूव फ्रॉम पॉवर्टी टू अपैथी, अपैथी टू ग्रीड, ग्रीड टू इनजस्टिस. क्योंकि उन लोगों के साथ यही हो रहा है, गरीबी, फिर कंप्लीट इनसेंसिटिव होना, फिर लालच आना, और फिर इनजस्टिस होना इन लोग के साथ. सो दिस इज वॉट इज हैपनिंग इंटायरली विद देम. ठीक है, और अगर हम इन लोग को फोकस करके ये बात बोलेंगे तो भी वी कैन अंडरस्टैंड कि जब गरीबी आता है तो कहीं ना कहीं वो अपैथी आ जाता है कि अब हमको किससे कोई मतलब नहीं है. देन दैट ग्रीड कम्स इन कि हमको सब कुछ चाहिए, ऑब्वियसली कि मेरे पास बहुत सारी चीज का कमी है, एंड देन द इनजस्टिस हैपेंस. ओके, व्हाई इनजस्टिस हैपेंस? बिकॉज यू कैन अंडरस्टैंड कि इस दुनिया में गरीब को वो रिस्पेक्ट ना वो प्लेस सोसाइटी में कभी नहीं मिल सकता है जो एक नॉर्मल रिच इंसान को मिलता है. नोबडी इवन गिव्स एनीथिंग टू फॉर द पुअर, बिकॉज आज जो सिमिलर सिचुएशन हो रहा है, यू कैन अंडरस्टैंड जो हम लोग के कंट्री में हो रहा है, द पुअर इज बिकमिंग पुअरर एंड द रिच इज बिकमिंग रिचर. यू कैन सी द डेली सिचुएशन विच इज हैपनिंग. ऑलराइट, ठीक है, अब देखो द नेक्स्ट लाइन, द नेक्स्ट पैराग्राफ. लिसनिंग टू देम आई सी टू डिस्टिंक्ट वर्ल्ड्स, वन ऑफ द फैमिली कॉट इन अ वेब ऑफ पॉवर्टी बर्डन बाय द स्टिग्मा ऑफ कास्ट इन विच दे आर बॉर्न, the other a vicious circle of sahukars, the middlemen, the policemen and the keepers of the law, the bureaucrats and the politicians. So yahan par kya bol rahi hai author ki jab hum un logo ko sunte hain
जब हम उन लोग को सुनते हैं और हमको समझ में आता है कि यहाँ पर दो डिस्टिंक्ट वर्ल्ड है, एक है जो हम सुनते हैं उन लोगों का गरीबी, उन लोगों का सेंसिटिव बिल्कुल नहीं होना, उन लोगों का लालच, और उसके बाद जो इनजस्टिस उन लोगों के साथ हो रहा है, फिर अगेन इनजस्टिस होता है तो फिर वो लोग पुअर हो जाते हैं, फिर अपैथी आता है, फिर ग्रीड आता है, फिर इनजस्टिस, फिर पुअर. सो दैट स्पाइरल गोज ऑन. व्हेन ऑथर इज लिसनिंग टू दैट, उसके जहन में दो दुनिया का पिक्चर आ रहा है. दो दुनिया एज इन ये नहीं मार्स और जुपिटर, दो दुनिया एज इन दो टाइप का जगह, दो टाइप का एटमोसफेयर उसके जहन में आ रहा है. नीस जंग का क्या है, फर्स्ट वन अंडरलाइन एंड अंडरस्टैंड, वन द फैमिली विच इज कॉट अप विद इन द वेब ऑफ पॉवर्टी बर्डन बाय द स्टिग्मा ऑफ द कास्ट इन विच दे आर बॉर्न. मतलब एक दुनिया ये है जहां पर हमको एक गरीब परिवार दिख रहा है, एक जाल दिख रहा है गरीबी का, जो जिसमें एक परिवार पैदा हुआ है और वो अलग से, एक तो वो गरीबी के जाल में फंसा हुआ है, प्लस उसको इस बात का भी बोझ है कि सोसाइटी में मेरा क्या जगह रहेगा, स्टिग्मा ऑफ द कास्ट. अगर हम बैंगल मेकर है तो भाई हम कुछ और बन गए तो बड़ा बदनामी होगा, अरे हम इंजीनियर है मेरा बेटा फैशन डिजाइनर बन गया तो बहुत बहुत बदनामी होगा, अरे मेरा पूरा परिवार लॉयर्स है तो मेरी बेटी अगर चली गई आर्टिस्ट बन गई तो बहुत बदनामी होगा, काइंड ऑफ समथिंग. तो वो स्टिग्मा, स्टिग्मा एज इन जो वो सोच होता है, जो सोसाइटी क्या सोचेगा मेरे बारे में, ये चीज एज वेल एज गरीबी, ये दोनों बहुत डेडली कॉम्बिनेशन है. एक तो वो लोग गरीब है, कुछ और अफोर्ड कर सकते नहीं है, प्लस उन लोगों को ये सोसाइटी का प्रेशर भी अफेक्ट कर रहा है. एक ये दुनिया है जिसमें मुकेश और उनका परिवार, उसका परिवार और बाकी जितने भी बैंगल मेकर्स हैं. एक सेकेंड वर्ल्ड है विच इज अ विशियस सर्कल ऑफ साहूकार्स, ब्यूरोक्रेट्स, पुलिसमैन, पॉलिटिशियंस, वो लोग हैं जो अलग अपने जोन में रह रहे हैं और इन गरीब पर जुल्म करते हैं. कैसे जुल्म करते हैं, लेट अस सी. टुगेदर दे हैव इम्पोज द बैगेज, प्लीज अंडरलाइन दीज लाइन, दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट. Together they have imposed the baggage on the child that he cannot put down. ये दोनों दुनिया मिलके इस मुकेश टाइप के बच्चे पे इस कदर का बैगेज, इस कदर का बोझ, बैगेज मीन्स बोझ, इस कदर का बोझ डाल दिया है कि ये चाह के भी उसको नीचे नहीं रख सकता है. अब मुकेश का परिवार जिस सोसाइटी को बिलोंग करता है और जैसा वो गरीब है, वो किस तरह से प्रेशर बनाया है, वी नो दिस. Now, how come politicians, साहूकार्स, businessmen और bureaucrats, ये लोग भी मुकेश का हालत के लिए जिम्मेदार है. Now, how does this happen? Let us understand. Before he is aware, he accepts it is as naturally as his father to do anything else would mean to dare. And daring is not part of his growing up. When I sense a mechanic, when I sense a flash of it in Mukesh, I am cheered. I want to be a motor mechanic, he repeats. He will go to garage and learn, but the garage is long way from home. I will walk, he insists. Do you also dream of flying a plane? He is suddenly silent. No, says, staring at the ground. So what is happening here? Anish Jung bol rahi hai ki he is aware. Mukesh aware hai. He accepts this as naturally as his father. Just like Mukesh ke papa jo hai, unke papa bhi zarur. मुकेश के पापा को ये चीज हैंडल किए होंगे और मुकेश के पापा भी नेचुरली एक्सेप्ट कर लिए होंगे क्योंकि वो सोचे होंगे मेरे पापा किए हैं तो हम भी कर लेते. सिमिलरली मुकेश ऑल्सो डिड द सेम थिंग, वॉट हिज फादर डिड ही ऑल्सो जस्ट कॉपीड इट. बट वॉट इज ही सेइंग, टू डू एनीथिंग एल्स वुड मीन टू डेयर, और कुछ भी और करना एक डेयर के तरह था, एक खतरनाक स्टंट की तरह था. क्यों? बिकॉज मेनी टाइम्स हैपन दैट योर फैमिली वॉन्ट्स यू टू डू समथिंग एल्स, बट तुमको कुछ किसी और चीज में इंटरेस्ट है एंड देन तुम उसी को परसू करने लग जाते हो, उसको फॉलो करने लग जाते हो, वो एक डेयर से कम नहीं है. एंड यहां पर मुकेश फिर से खुशी से बोलता है दैट आई वॉन्ट टू बी अ मोटर मैकेनिक. देन ऑथर आस्क्स, तुमको प्लेन भी उड़ाने का दिल है क्या? एंड ही सडनली साइलेंट, ही जस्ट स्टेयर्स एट द ग्राउंड एंड ही सेज नो. ही इज इन अ स्मॉल मर्मर देयर, ही सेज इन अ स्मॉल मर्मर एंड देयर इज एन एम्बैरेसमेंट दैट हैज नॉट गेट टर्न्ड इनटू रिग्रेट. He is content of the dream to dream of cars that he sees hurtling around the streets of his towns. Few airplanes fly over Firozabad. तो यहाँ क्या लिखा है कि एक बहुत important lesson बताया गया है, हम लोग को teaching बताया गया कि मुकेश को अपना level पता था,
मुकेश को अपना स्टेटस पता था, उसको पता था कि अभी हम बैंगल मेकर हैं, तो ज्यादा से ज्यादा हम अपना ड्रीम्स को फॉलो कर सकते हैं एंड आई कैन रीच आउट ऑन द ग्राउंड और हम मोटर मैकेनिक बन सकते हैं। बट देन जब ऑथर बोली कि तुमको प्लेन भी उड़ाने का दिल है, ही जस्ट सेज नो। व्हाई? बिकॉज वो बहुत कम प्लेन देखता था, एक तो फिरोजाबाद में, एंड प्लस उसको अपना लेवल पता था, उसका खुशी अनलिमिटेड नहीं था, एज एन अनलिमिटेड था बट लिमिटेड एरिया में। ये नहीं कि कुछ लोग अभी इस एज में सोचते हैं दैट अभी हम बड़े होके बहुत रिच बनेंगे, बड़े होके बहुत पैसा कमाएंगे, बड़े होके हम ये बनेंगे, बड़े हम ओके वो बनेंगे। बट मुकेश वॉज नॉट लाइक दैट। मुकेश न्यू कि अच्छा अभी हम बैंगल मेकर हैं, अभी हमको मोटर मैकेनिक बनने का दिल है, प्लेन उड़ाएंगे नहीं उड़ाएंगे वो बात की बात है, बट वॉट ही वॉन्टेड एट दैट टाइम दैट वॉज द मोस्ट सुटेबल। ओके, सो ऑलराइट, सो वी केम टू द एंड ऑफ द चैप्टर एंड नाउ वी अंडरस्टैंड द मोस्ट स्ट्राइकिंग फीचर ऑफ साहेब स्टोरी एंड मुकेश स्टोरी। ओके, जस्ट लेट अस ब्रश अप। साहेब स्टोरी में साफ साफ बोला गया था दैट फूड इज मोर इम्पोर्टेंट देन आइडेंटिटी। साहेब का फैमिली रैक पिकर था, साहेब पहले रैक पिकर था, खुश था, केयर फ्री था, इंजॉय करता था, फ्रेंड्स के साथ घूमता था बेयरफुट, बट एज सून एज ही बिकेम अ टी सेलर, चाय बेचने लगा, उसका कैफी लुक हो गया, भले उसको 800 रुपए एंड मील मिलता था बट देन ही वॉज नो लॉन्गर हिज ओन मास्टर। ऑलराइट, मुकेश में मुकेश ऑलवेज वॉन्टेड टू बी हिज ओन मास्टर बट मुकेश कभी बन नहीं पाया। वो स्टार्टिंग से बैंगल मेकिंग इंडस्ट्री में काम करता था बट देन ही ऑलवेज वॉन्टेड टू बी अ मोटर मैकेनिक। ठीक है, उसके बाद हम लोग ये देखते हैं कि धीरे धीरे ही रियलाइजेस दैट ही wants to be a motor mechanic and when the time comes, when the situation comes, he also tries and learns to go to the garage and there spend his time, okay, and learn all the mechanic things which he had to learn. Par wo kabhi plane udane ka nahi socha. Why? Because he knew what his state was, what his status was. Okay, so you can see in both the stories how the spring was lost, the childhood was lost, the sense of life was lost, happiness was lost, and this childhood was stolen by the other people around him. ठीक है, पहले साहेब के स्टोरी में वो जॉब उसका चाइल्डहुड स्टील करता है, मुकेश के स्टोरी में उसका वो जो स्टिग्मा ऑफ सोसाइटी है कि बैंगल मेकिंग का जो ट्राइब है वो उसका चाइल्डहुड स्टील करता है। ऑलराइट, so till here I think I was able to make you all understand what the chapter is all about. I'll just give the questions and the summary in the description box. Okay, you just click on the link and understand, and for those who are unable to understand my writing, I extremely am sorry for that. I'll try to just write in a more simpler way, and also the assignment, the question of the assignment will be given in the description box. You all know how to write first in points and then in paragraph. Alright, so the summary, the important questions and the assignment, all three will be there in the description box. Just click on the link and you can read them all. Alright, okay, so please do the assignment and keep learning, keep listening. Alright, thank you.